हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं मिथिलेश कुमार दांगी, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज बात करेंगे कोल्ड कप सिरप के बारे में, जो कि पोरवेदा कंपनी का है। और दोस्तों ये हर एक तरह की खांसी में ये आपको उपयोग होने वाला है। तो दोस्तों आज इसकी चर्चा करेंगे, लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को प्रेस करें, नोटिफिकेशन को ऑन करें, ताकि मेरा आने वाला हर वीडियो आप तक पहले पहुँचे। दोस्तों आज हम बात करेंगे कप प्लस कोल्ड कप सिरप के बारे में, जो कि दोस्तों एक ये बहुत ही यूनिक प्रोडक्ट है और ये हर घर की ज़रूरत है। क्योंकि दोस्तों आज के तारीख में जैसे कि बरसात आने वाले हैं, उसके बाद ठंडी आएगी और ये सारी चीज़ें जो हैं ठंडी में सर्दी, खांसी, बुखार, जुकाम ये सारी इत्यादि होती रहते हैं लोगों को। तो ये दोस्तों आपको बता दूं कि ये खांसी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त कप सिरप है, जो कि आप बच्चों को दे सकते हो, आप खुद ले सकते हो, आपके घर में बुजुर्ग हैं उनको भी दे सकते हो, यानी कि A to Z सभी लोगों के लिए ये है। क्योंकि दोस्तों यह जो प्रोडक्ट है वो अंग्रेजी दवाई नहीं है, यह जो प्रोडक्ट है वो आयुर्वेदिक दवाई है। और ये आप अपने घर में रखें, बच्चों को दे, अपने खुद अगर आपको खांसी हो रही है तो आप खुद ले सकते हो। जैसे कि दोस्तों मैं इसकी प्राइस की बात करूँ तो 110 रुपये का है, लेकिन 200 ml में है। और अगर आपने पोरवेदा कंपनी में आईडी लगाई हुई है, आप पोरवेदा का मेंबर हो, तो दोस्तों आपको 200 ml 88 रुपीज़ में मिलती है, आपको डिस्काउंट प्राइस में मिलता है। और आप कंपनी के सारे सर्टिफिकेट देख सकते हो, 30 डे मनी बैक गारंटी, ISO का सर्टिफिकेट, गुड मैन्युफैक्चरिंग का सर्टिफिकेट, हलाल का सर्टिफिकेट, पोरवेदा कंपनी का, MD का, ये सारे सर्टिफिकेशन है, FDA का है। और भी बहुत सारे सर्टिफिकेट हैं इसके लिए, लेकिन ये कुछ सर्टिफिकेट यहाँ पे जो ज़रूरतमंद है वो आपको शो कर रहे हैं। दोस्तों कोल्ड कप जो सिरप है हमारा, ये एक यूनिक प्रोडक्ट है और ये हर किसी को घर में देना ही चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हो दोस्तों कि यहाँ पे किन किन चीज़ों से मिल के बना हुआ है। जैसे कि मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ कि अस्थि मधु से बना हुआ है, शुंठी से बना हुआ है, तुलसी मिला हुआ है, इसमें सोमलता मिला हुआ है, सलमा मार्क मिला हुआ है, भरांगी मिला हुआ है। ये सब चीज़ों का ये सारे मिश्रण है। जैसे कि यहाँ पे आप नीचे देख पा रहे हो कि दोस्तों यहाँ पे पुदीना भी मिला हुआ है, वाच भी मिला हुआ है, हनी मिला हुआ है। तो ये सारे चीज़ हर्बल है, हम कहीं ना कहीं ये घर में यूज़ करते हैं। किसी भी कारण से किसी भी चीज़ों में जो घरेलू उपाय होती है हमारे, उस सारे चीज़ों में यूज़ करते हैं। और हम घर में भी कई बार होता है कि अपनी घर की उपचार से सही होने की कोशिश करते हैं। और दोस्तों यकीन मानिए कि आयुर्वेदिक चीज़ जो है वो हम सभी को अपनाना चाहिए। और आयुर्वेदिक एक ऐसी चीज़ है जिससे जड़ से आप किसी भी चीज़ को ख़त्म कर सकते हैं। तो ये कोल्ड कप सिरप है, जो कि एक यूनिक प्रोडक्ट है, बहुत ही ज़बरदस्त है। 200 ml का पैकेजिंग है और ये आपको 88 रुपीज़ में मिलती है। अगर आप पोरवेदा के मेंबर हो, आप उसमें आईडी लगाए हुए हो, आप हर महीने उस कंपनी से परचेजिंग करते हो। और अगर आप नए हो, किसी व्यक्ति से लेना चाहते हो या फिर आप इसकी जानकारी चाहते हो तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आप इसको डायरेक्टली लेते हो तो आपको 110 रुपये में मिलेंगे। अगर आप आईडी लगा के लेते हो तो आपको 10 से 30% के लगभग में आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। दोस्तों एक ये आज के घर में, सबके घर में ज़रूरत की चीज़ें हैं और आपके घर में ये कंपलसरी होना ही चाहिए आज के तारीख में। क्योंकि अगर ये प्रोडक्ट आप यूज़ करते हो तो आपकी जड़ से खांसी ख़त्म हो सकती है और अपनी लाइफ जो है वो अच्छे से जी सकते हो। क्योंकि दोस्तों आप जो बाहर का चीज़ जो यूज़ करते हो, जो टीवी में ऐड देखते हो, मेडिकल से लेके आते हो, दोस्तों सभी चीज़ों से रिलीफ तो मिल जाता है, बट वो जड़ से ख़त्म नहीं होते हैं। दूसरी बात, आप वो बाहर के जो केमिकल मिक्स होते हैं दवाइयों में, तो वो दोस्तों उसकी आदत पड़ जाती है और आप बार बार उस चीज़ को आपको लेना पड़ता है। कि कई बार हमने देखा है कि किसी भी प्रोडक्ट को यूज़ किया, कोई भी बीमारी में या कोई भी तकलीफ में, जैसे दाग, खाक, खुजली हुए, तो वो सारे चीज़ों में यूज करते हैं, तो उसी चीज़ का आदत पड़ जाता है, उसी जगह पे वापस से वो तकलीफ कुछ दिनों के बाद होने लगती है। तो आयुर्वेदिक दवाई है दोस्तों, ये आयुर्वेदिक सप्लीमेंट भी कह सकते हो इसको। और ये आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है, बहुत ही शानदार है, ज़बरदस्त है। ये आप घर में यूज करें, देखें। ये हमारा पोरवेदा कंपनी का कोल्ड कप सिरप है और बहुत ही यूनिक प्रोडक्ट है, अच्छा है। आप बच्चों से लेके बड़ों तक आप दे सकते हो, सुबह शाम। ये जो हमारा
ये ढक्कन है, इससे आप एक एक ढक्कन ले सकते हो, या फिर आपके पास घर में चम्मच हो तो चम्मच से ले सकते हो। यानी कि जैसे छोटे बच्चे हैं तो 5 ml 10 ml 20 ml जैसे भी है आप ले सकते हो, क्योंकि ये एक आयुर्वेदिक है। आप कभी ज़्यादा भी लेते हो तो कोई प्रॉब्लम्स नहीं होंगे, क्योंकि आप ये अंग्रेजी दवाई नहीं है। जैसे कि दोस्तों आप कई ऐसे अंग्रेजी दवाई हैं जो खांसी के सिरप है, काम तो बहुत ज़बरदस्त करते हैं, लेकिन उसके ऊपर सरकार ने बैन लगाए होते हैं, या फिर आप जब तक उसकी डॉक्टर से लिखित में लेके नहीं जाते हो तब तक मेडिकल वाला नहीं देता है, क्योंकि मेडिकल वाले को भी डर है कि उस प्रोडक्ट को यूज़ किए कुछ आपको तकलीफ हो गया तो फिर आप उसको जिम्मेदार ठहराओगे। इसके लिए जब तक आपके पास डॉक्टर का पर्ची नहीं है तब तक आप वो प्रोडक्ट नहीं ले सकते हो। लेकिन ये एक आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है और खांसी में बहुत ज़बरदस्त तरीके से काम करता है। आप इसे यूज कर सकते हो अपने घर में। यूज करेंगे तो आपको बिलीव होगा, विश्वास होगा। और दोस्तों इस प्रोडक्ट को यूज करने से आपको कोई भी प्रकार से किसी भी प्रकार से हानि या क्षति नहीं होगा, क्योंकि ये आयुर्वेदिक हर्बल प्रोडक्ट है। दोस्तों अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को प्रेस करें, नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि मेरा आने वाला हर वीडियो आप तक पहले पहुंचे। नमस्कार दोस्तों, घर में रहे, सेफ रहे, सुरक्षित रहे। मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।